डिस्क्लेमर, हमारी लेटेस्ट 2 डेज की वर्कशॉप 6 और 7 जुलाई को होने वाली है, जिसमें एनिमल्स जैसे कि पीकॉक, एलिफेंट, स्वान, पैरट, बर्ड्स, डियर, काउ, हॉर्स ये सब डिटेल में सिखाए जाएंगे। अगर आप हमारी क्लासेस में इंटरेस्टेड है तो हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और क्लासेस की इंक्वायरी के लिए मैसेज करें। थैंक यू।